सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो? कब सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे? तो गाइस आज हम ये करने वाले गाइस, कल बूटा फाउंडेशन था यूके में, नेपाली लोगों ने वहाँ पे बनाया हुआ था। तो गाइस हमारा रेश फैमिली का गई सुरेश लामा को भी मौका मिल गया सिंगिंग करने के लिए। वहाँ पे नेपाल के और भी सिंगर आए थे जो कि वहाँ पे सब ने परफॉर्मेंस किए। तो सुरेश भाई को मौका मिल गया वहाँ पे, जो कि बहुत ज़्यादा पब्लिक वहाँ पे बैठे हुए थे, बहुत ज़्यादा लोग बैठे हुए थे। तो सुरेश लामा स्टेज पे आते हैं, वहाँ पे अपना परफॉर्मेंस, अपना ही टैलेंट लोगों को दिखाते। तो गाइस वीडियो है, पूरा एंजॉय करते। मैं कोशिश करूंगा कि ये सिंगिंग का सुरेश भाई ने जो गाना गाया है मैं आप सबके सामने रिवील कर लो। अगर पार्ट में मसला होगा तो सॉरी, मैं कोशिश करता हूँ कि पहले आप सबको दिखा दो। बाकी एंजॉय करते, मस्त एंजॉय करना, आप लोगों को बहुत मजा जाएगा। जो चैनल पर नहीं तो प्लीज एक सब्सक्राइब लाइन में कर रहे हैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। मस्त एंजॉय करना, मत करना, लेट्स गो। करते ओ भाई ज्यादा लोग है भाई, भाई यूके में इतना ज्यादा लोग, क्या बात है यार, इतना सुरीली आवाज में। ठुला ठुला महल हुई ना, मेरो चंद्र सूर्य क्या बात है। थोड़ा नेट का मसला था वहां पे, ठीक है। बाकी मस्त एंजॉय करना, सुरेश भाई ने बहुत अच्छे वॉइस के थ्रू गाना गाया है ना भाई। पब्लिक देखो यार, इतना ज्यादा लोग आए थे। भोकालाई भोजन देऊ, लाजलाई ढाकी देऊ, भोकालाई भोजन देऊ, लाजलाई ढाकी देऊ, असिलाई चट्टान फुटाओ, रूप खेतमा बादल खसाओ, धरती फोड़ने बारूद मन फरकाने क्या दे भैया, लुक चेक कर यार, दर्शन बने पुजारी दर्शन पाई मैं सरछु अब आउने मेरो चंद्र सूर्य फर फराउँछु, क्या बात है। मेन स्पॉन्सर रियल ड्रीम्स एजुकेशनल कंसल्टेंसी, प्लीज आई वुड लाइक टू ask our sponsors representatives on the stage, anyone from gold sponsor and silver sponsors, similarly hazur hazur to really that yeah
Thank you very much. Thank you. First of all, chair of the Buddha Foundation UK, worshipful mayor of the Royal Wara Village, and venerable monks, and all the distinguished participants today. हमी सर्वप्रथम धेरै नेपाली वाराले एक दुई शब्द नेपाली कसरी प्ले गर्छ पज गरेर आज बुद्ध जयन्तीको उपलक्ष्यमा लन्डनको रोयल वार अफ ग्रिनिचमा यत्रो भव्यताका साथ उल्लासमय वातावरणमा बुद्धको पूजा गर्दै विभिन्न संस्कृति हाम्रो बुद्धको सन्देश प्रवाह गर्ने गरी जुन कार्यक्रम आयोजना गर्नुभएको छ त्यसका लागि म सर्वप्रथम बुद्ध फाउन्डेसन युकेलाई हार्दिक धन्यवाद ज्ञापन गर्न चाहन्छु. मलाई लाग्छ आज हामी नेपालमै मलाई लाग्छ Buddha Jayanti and the message of Buddha are timeless. He was born in Nepal, but the message he spread around the world was important for humanity as a whole. इसके बारे में जानते होंगे तो नीचे कमेंट करना. Buddha Foundation के प्यार. I think therefore it is in that spirit that we would like to celebrate Buddha Jayanti everywhere around the world, and it is for this reason that you know that the Lumbini was also designated as a world religious, cultural. And social heritage by the United Nations, and the United Nations also has designated a day for Buddha as a celebration by the international community. And we all know that the message of Buddha, the teachings, and the diversity of Nepal during the day, colorful presentation, not only of Buddha's message but the diversity of the country. Country, and how we are taking forward this message of Buddha around the world. I think the compassion, the message of, message of non-violence, message of understanding, these are very important today. Everywhere, whenever Buddha was born, it was very important. But they transcend time and space, whether it is in Nepal or it is in London or in other parts of the world. We need those things. I think that's why these timeless messages are very important by the celebration of today. We are reflecting on these timeless messages. And show that when we are here, we are also thinking about it. Or it is at the community level, or national level or at international level. I think they are as relevant to individuals as relevant to the international community. So this is the message that we are getting in today. Thank you once again. All the efforts that you have made, you have brought here, and especially just said, is the city of diversity. So I'm great to hear, great to see so many diverse around here celebrating Buddha Purnima today here. So once again, thank you very much, and thank you for your kind invitation. Jai Buddha, Namo Buddha. Thank you. Life ठीक छ. Okay, thank you. Sapan sir. There is something in check kar bhaiya, hand check kar Suraj bhai ka. Isko muka bhi nahi bech bhai. Come on guys, sab jana milere tap tap karun la. Itna zyada log aa rahe bhai. Okay. La la. And also welcome to Saudi. अब 10 तारिक जाँदैछ हाम्रो 15 तारिक हजुर
अघि गानामा यति राम्रो हुन्छ तर भनिरहेको मैले कस्तो स्पोन्सर्स तो राम्रो हुन्छ मेयर अफ ग्रिनविच बरो मिस जित रानावत हेल्प दिस टोकन अफ लव टु आवर स्पोन्सर्स कैन वी हैव आवर वॉलंटियर्स जस्ट बिहाइंड द साउंड कॉन्ट्रैक्टर एरिया प्लीज टू दीदी बहनी समूह कैन आई हैव योर हेल्प प्लीज खुद फाउंडेशन बना लेते नेक्स्ट टाइम में अलग ठूल प्रोग्राम छोटे मीटिंग लीड कर मलाई पढाउनु भएको सर हुनुहुन्छ ठुलो साइन एकाडेमीमा हो र एभ्रीवन विद्यार्थी पनि यति मिठो गीत गाउँथ्यो बाबुले है सानै यो सानैबाट पहिले मैले तिमीलाई भन्दै पहिले पनि साउन्ड गीतमा फोकस गरेर अब यो अवसरलाई अझै अन्तर्राष्ट्रिय रूपमा जोड्ने प्रयास म यही क्षेत्रमा छु क्यारे फेरि पनि उखला परेको छ यो कनेक्सन यो प्लेटफर्म बनाउने काम चाहिँ म गरिरहन्छु है मैले कुरा गरेछु भाइको अब ओपनिङ हामीले सपन इन्टरटेनमेन्टले मिट एन्ड ग्रिट मेन त उसलाई अब युरोप यता उता सबै गर्नुपर्छ मिलेर हुन्छ है मेरो त बाबु अब चाहिँ हो नि पचास तपाईँ यति साह्रो यङै हुनुहुँदो रहेछ भाइ सुरेश भाइको के पढाउने टिचर अरे भाइ अब मलाई हेल्थ पढाउनु हुन्छ हेल्थ पढाउनु हुन्थ्यो ल हेल्थ पढाउने आज युकेमा भेट भयो भनेपछि कुरा कहाँबाट कहाँ पुग्ने भयो अब सानैबाट असाध्यै मिठो गीत गाउने अनुशासित सानै छ सबैले मन पराउने सबैले माया गर्ने मान्छे चिन्दिनँ होला नाम भन्ने खुसी लाग्यो र तपाईँले यो अवसर पनि दिनुभयो धन्यवाद त्यसको लागि सबै इन्टरनेट कतिजनाले हेर्छ ल अब खाना भएन क्या कतिजना दाजु सपन दाईलाई सपन इन्टरटेनमेन्टबाट यसरी लाइभ आउँदा खुसी लाग्यो जोस गाइस ल खुसीको खबर भाइको टिचर होइन भेट्नुभएको छ आजको यो भव्य प्रोग्राममा सो अब हामी चाहिँ संसार घुमाउने पक्षमा छौँ अब सूर्य भाइ प्रेसिडेन्ट अफ नेपाल चेम्बर अफ कमर्स डाक्टर कपिल रिजाल हाम्रो उपाध्यक्ष वरिष्ठ उपाध्यक्ष हाम्रो कपिल राईको थ्रुबाट हामी नेपाली कला ओके गाइस त्यही हो मेन चाहिँ सुरेश भाइलाई युकेमा ल्याएर चाहिँ मिट एन्ड ग्रिट गराउनुको काम पनि त्यही होइन सो अब खुसी लाग्छ भाइलाई चाहिँ युकेमा ल्याएर मिट एन्ड ग्रिट ठुल्ठुलो प्रोग्राम भन्दाखेरि पनि अहिलेलाई चाहिँ उहाँलाई चिनाउनु एकदम जरुरी छ टिकटकमा त अब चिनेकै छ होइन तर पनि मैले 7 महिना अगाडि उहाँलाई भनेको थिएँ कि तिम्रो ट्यालेन्ट अनुसार मैले गर्नु सक्ने गर्छु भनेर र इभेन्चुअली सपना सबैको साकार भएको छ सो अब उसको टुरहरू प्रायःसो अब कुराहरू भइरहेको छ तर अब यसपालिकोमा चाहिँ ऊ नेपाल फर्किँदैछ चाँडै त्यसपछि पछि हाम्रो फेरि प्रोग्रामको सेड्युलहरू बनाउनेछौँ हामीले
एक आप लोगों ने वीडियो को देखा तो मैंने सोचा सबके सामने शेयर कर दो। ये गाइस कल बोडा फाउंडेशन हुआ था नेपाल के लोगों ने बनाया हुआ था, यूके में बनाया हुआ था, तो वहाँ पे सूरज भाई भी गया था, सूरज भाई को भी हिस्सा मिल गया। तो स्टेज पे जा करके वहाँ के लोगों के सामने अपना सिंगिंग रिवील कर दी सुरेली आवाज़ के थ्रू। उसने इतना अच्छा सिंगिंग किया था ना कि भाई ये लोगों को शॉक कर दिया। बहुत ज़्यादा लोग आए थे वहाँ पे, नेपाल के बड़े बड़े लोग बैठे हुए थे, के बड़े बड़े ऑफिसर बैठे हुए थे, तो उनके सामने वो सिंगिंग कर रहे थे, उसकी फैमिली भी लोग बैठे हुए थे। तो यार बहुत ही अच्छा एक प्रोग्राम हुआ था, एक फाउंडेशन हुआ था, और आई होप आप लोगों ने इसको इंजॉय किए होंगे। और अगर आप लोग इस तरह और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दे इस तरह और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। सो गाइस इंशाल्लाह मिलते हैं न्यू वीडियो पे।